نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللہ کے فضل و کرم سے پچھلے گھنٹے میں ہمارے لیے برکت ہو گئی اور ہم نے نہ صرف سورہ بقرہ کے آخری دو رکوع بلکہ سورہ آل عمران کا بھی پورا نصف اول جو ہے وہ پڑھ لیا. اب یہ سورہ آل عمران کا نصف آخر یا نصف ثانی شروع ہو رہا ہے جس میں کہ خطاب کا رخ ہے امت مسلمہ کی طرف, اور جو تین ابتدائی آیات ہیں یہاں اب گیارہویں رکوع کی, یہ اپنی جامعیت کے اعتبار سے ہم پلہ ہے ان پانچ آیات کے جو انیسویں رکوع کے شروع میں آئی تھی سورہ بقرہ کے. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات. وہ آیات ذہن میں رکھیے کہ اہل ایمان سے خطاب کا آغاز ہوا تو وہ بڑی جامع ہدایات انہیں دی گئی. بالکل اسی طرح یہ تین آیات جو ہیں اب جو اس سورہ مبارکہ میں آ رہی ہیں نہایت پروفاؤنڈ ہیں, ان میں ایک پورا لائحہ عمل موجود ہے امت مسلمہ کے لیے. تین نکات ہیں تین آیات میں بیان ہوئے. پہلا نقطہ, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اہل ایمان اللہ کا تقوی اختیار کرو جتنا کہ اس کے تقوی کا حق ہے, اور دیکھنا ہرگز مت مرنا مگر فرما برداری کی حالت میں. پہلی بات یہ کہ افراد تیار ہو, افراد میں تقوی ہو, فرما برداری ہو, حلال اور حرام کی جو ہے تمیز موجود ہو, حلال پر اکتفا کر رہے ہو, حرام سے اجتناب کر رہے ہو, فرائض کا وعدہ کر رہے. جب تک یہ نہیں ہوگا تو قومیں جو ہے وہ کیسے بہتر ہو جائے گی. انفرادی اصلاح سب سے پہلے, جیسے کہ کوئی فصیل ہو تو اینٹوں کو پہلے مضبوط آپ بنائیں تو پھر تبھی اس سے فصیل جو ہوگی وہ مضبوط ہوگی. اینٹیں کچی ہیں تو چاہے بہترین مسالہ لگا دیجئے, اس میں سیمنٹ لگا دیجئے, کچھ اور لگا دیجئے, فصیل تو کچی رہے گی. تو پہلے افراد کی تیاری ہے, تقوی, اور مت مرنا مگر حالت فرما برداری میں. اور چونکہ معلوم نہیں موت کب آ جائے تو طے کر لو کہ کوئی لمحہ نافرمانی میں نہیں گزارنا, مبادہ اسی لمحے موت آ جائے. وہ موت جو ہے وہ حالت فرما برداری کی موت تو نہیں ہوگی. شراب پی ہوئی ہے اسی کے نشے کی حالت میں جان نکل گئی تو یہ موت کون سی موت ہوئی, یہ تو نافرمانی کی حالت کی موت ہوئی. اب دوسرا مرحلہ ہے, جب یہ اینٹیں تیار ہو گئیں, افراد تیار ہو گئے, اب انہیں جمع کرنا ہے. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقے میں نہ پڑو. یہ جمعیت, اجتماعیت, جماعت کی شکل میں ہو جاؤ, نظم و ضبط والی جماعت. اب یہاں جو ہے نوٹ کیجئے, پچھلا جو رکوع تھا جو ہم پڑھ چکے ہیں اس میں آیا تھا وہ من یعتصم باللہ فقد ھدی الی صراط مستقیم. جو اللہ سے چمٹ گیا اس میں تو اس کی ہدایت ہو گئی سیدھے راستے کی طرف. سوال پیدا ہو سکتا تھا اللہ سے کیسے چمٹے, اللہ تو ایک جو کوئی مادی حقیقت تو نہیں ہے کہ جس سے چمٹ جایا جائے. یہاں اب اس کو کھول دیا, واعتصموا بحبل اللہ جميعا, اللہ کی رسی سے چمٹ جاؤ, مضبوطی سے تھام لو اللہ کی رسی. اور اللہ کی رسی کیا ہے اس کی وضاحت محمد رسول اللہ نے کی صلی اللہ علیہ وسلم, متعدد احادیث ہے. حضرت علی سے مروی ہے کہ یہ ہے ہو حبل اللہ المتین, یہ قرآن جو ہے یہ ہے اللہ کی مضبوط رسی. عبداللہ ابن مسعود سے القرآن حبل اللہ المتین, یہ اللہ کی رسی ہے جو بڑی مضبوط ہے, من السماء الى الارض, آسمان اور زمین کے درمیان تنی ہوئی ہے. اور بھی احادیث ہیں.
तो कुरान के साथ जुड़ जाना, तमस्सुक बिल कुरान, ये गोया के मुसलमानों की इज्तिमाईयत का जरिया बनेगा। जितना कुरान से जुड़े होंगे, जहनी हम आहंगी हो गई, अफकार एक जैसे होंगे, मकासिद एक जैसे हो जाएंगे, आइडियल आपका वही होगा, आइडियोलॉजी वही होगी। और जाहिर बात है कि ये इंसानों को जमा करने के लिए जरूरी है, पहले नजरियात और ख्यालात और मकासिद की हम आहंगी हो, तभी कोई इत्तेहाद जो है पायदार हो सकता है। वरना कोई मसनू इत्तेहाद जितने बनते रहे हमारे यहां, आपको मालूम है उनका जो हशर होता है वो तो सबके सामने है। वह तसिमू बिहब्लिल्लाह जमीयन वला तफर्रकू। अब यहां खास तौर पर जिक्र किया जा रहा है, अरब में कितनी खाना जंगी रहती थी, जब डरते रहते थे, कहीं पानी पीने पिलाने पे झगड़ा, कहीं घोड़ा आगे बढ़ाने पे झगड़ा, ये झगड़े चल रहे थे। खासतौर पर यसरब के दोनों कबीले जो थे, जो बाद में मदीनतुल्नबी बना, मदीना मुनव्वरा अब हम उसे कहते हैं, पहले यसरब नाम था इसका, वहां औस और खज़रज के दरमियान 100 साल से जंग चली आ रही थी, नस्ल बाद नस्ल, उन्होंने उनके आदमी मार दिए, उन्होंने उनके मार दिए, ये कत्ल जैसा होता है हमारे देहात के अंदर चलता है, 100 साल से चला आ रहा था। लेकिन हुजूर के आने के बाद अल्लाह ताला के फज़ल व करम से शीर व शकर हो गए। बस गुरू नियमतुल्लाह अलैकुम इस्कुन तुम आदान, याद करो अल्लाह के उस इनाम को जो तुम पर हुआ जबकि तुम दुश्मन थे। फअल्लफ बैन कुलूबिकुम, तो अल्लाह ने तुम्हारे दिलों में उल्फत पैदा कर दी, मोहब्बत पैदा कर दी। फअसबहतुम बिनियमतिही इख्वाना, और तुम अल्लाह की नियमत से, अल्लाह के फजल करम से भाई भाई बन गए। वकुंतुम अला शफा हुफ्रति मिनन्नार फअन्कज़कुम मिन्हा, और तुम तो आग के गढ़े के किनारे तक पहुंच चुके थे, यानी तबाही के आखिरी सिरे तक पहुंचे हुए थे कि बस हम गढ़े में गिरने वाले थे, अल्लाह ने तुम्हें उससे बचा लिया। कज़ालिक युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयातिही लअल्लकुम तहतदून, इसी तरह अल्लाह ताला तुम्हारे लिए अपनी आयात को वाज़ेह कर रहा है ताकि तुम हिदायत हासिल कर सको। आज हम जहां पहुंचे हुए हैं मिल्लत इस्लामिया पाकिस्तान, शफा हुफ्रति मिनन्नार, आग के गढ़े के किनारे पर खड़े हुए, जिस तरीके से दकने हुए हैं हम उन कर्जों के अंदर, अब अल्लाह ताला ही हमें इससे निजात दे। और उसका रास्ता फिर क्या है? अब तीसरी आयत आई, ये जो जमीयत वजूद में आएगी, कुरान मजीद तुम्हें जोड़कर एक बुनियाद मरसूस बना देगा, ये जमीयत क्या काम करेगी? वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदउना इलल खैर व यामुरूना बिल मारूफ व यनहाउना अनिल मुनकर व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। अब इनके सामने तीन काम हो गए, तुम्हारे से, तुमसे एक ऐसी उम्मत वजूद में आ जानी चाहिए जो सिर्फ तीन काम करे। पहला काम, यदून अगल खैर, खैर की तरफ पुकारते रहो, दावत देते रहो, भलाई की तरफ बुलाते रहो, और सबसे बड़ा खैर यह खुद कुरान है। सूरह यूनुस में हम पढ़ेंगे, हुआ खैरुम बिम्मा यजमाऊन, ये कुरान उन तमाम नेमतों और दौलतों से बढ़कर कीमती शय है जो दुनिया में लोग जमा करते हैं। तो इस खैर कुरान की तरफ दावत दो, दावत रुजू इल कुरान, या मरून बिल मारूफ, नेकी का हुक्म दो, वयनहाउन अनिल मुनकर, और बदी से रोको। ये तीन काम करने हैं, दावत इल खैर, अमर बिल मारूफ, नहीं अनिल मुनकर, वउलाइका हुमुल मुफ्लिहून, फलाह पाने वाले सिर्फ यही लोग होंगे। नाम के मुसलमान हैं, मुसलमानों के घर में पैदा हो गए, उम्मत मुस्लिमा में है, उम्मत मोहम्मद में, उनके लिए फलाह नहीं है जब तक ये काम नहीं कर रहे हो। ये कलामुल्लाह है, ये शायरी नहीं है। उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, ये हसर का उसमें, फलाह सिर्फ उनके लिए है। इसके बगैर फलाह की उम्मीद रखना तिलका अमानी ये होंगे, हमारी ख्वाहिशात हैं जिनको हमने अकीदों की शक्ल दे दी है। कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन। इसके बाद ये अगले रुकू में फिर जो आयत आई है बड़े भरपूर अंदाज में इसी मजमून की मजीद वजाहत करते हुए, कुंतुम खैर उम्मतिन उखरजत लिन्नास। अब गोया अल्लाह सनद दे रहा है, ऐ मुसलमानों, अब तुम उस उम्मत की शक्ल इख्तियार कर चुके हो जिसे लोगों के लिए निकाला गया है। जैसे अल्लाह नबी भेजता था लोगों की हिदायत के लिए, रसूल भेजता था, अब तुम क्वालिफाई कर रहे हो, तुम उस मकाम पर पहुंच गए हो कि तुम्हें बहसियत मजमू रिसालत का फरीजा सौंपा जा रहा है। अब नबी कोई नहीं आएगा, शख्सन रसूल कोई नहीं आएगा, लेकिन इस कुरान की रिसालत, इसको पहुंचाना, इसका फैलाना, दावत इल खैर, अमर बिल मारूफ नहीं भूलकर, यह काम तुम्हें करना है पूरी नौ इंसानी के लिए। कुंतुम खैर उम्मतिन उखरजत लिन्नास, गौर कीजिए, दुनिया की दूसरी कौमें अपने लिए जीती हैं, अपने लिए कोशिश करती हैं, हमारी महबूद हो जाए, हमारा हमारी इज्जत हो, हमारा इख्तदार हो, हमारी कुव्वत हो, ये। लेकिन मुसलमान इसलिए, हम तो जीते हैं कि दुनिया में तेरा नाम रहे,
कहीं मुमकिन है कि साकी न रहे, जाम रहे। हमारा तो ये जाम है, जाम हिदायत है कुरान मजीद हमारे हाथ में। हमारी जिंदगियों का मकसद यह है कि इस जाम को लेकर गर्दिश करें पूरी नौ इंसानी में, और ये जाम हिदायत जो है इससे नौ इंसानी को सैराब करें। कुन तुम खैर उम्मतिन उखरजत लिन्नास तामरून बिलमारूफ व तनहौन अनिल मुनकर व तुमरून बिल्लाह। तुम्हारा काम तो है कि नेकी का हुक्म दो, बदी से रोको और अल्लाह पर ईमान पुख्ता रखो। अल्लाहुम्मा वफ़िक़ना लिहाज़ा, अल्लाह हमें इसकी तौफीक अता फरमा। अल्लाहुम्मा रब्बना जअलना मिनहुम, अल्लाह हमें ऐसी ही जमात बनने की तौफीक अता फरमा। इस आयत को रखिए सूरह बकरा की उस आयत के पैरेलल। वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकूनू शुहदा अलन्नास व यकूना रसूलु अलैकुम शहीदा। इसी तरह हमने तुम्हें दरमियानी उम्मत बना दिया है कि हमारे रसूल गवाह हो जाए तुम पर और तुम गवाही दो पूरी नौ इंसानी पर, जिसकी वजाहत मैं कल कर चुका हूं। अब यहां पर वही मजमून दूसरे अंदाज में, तुम्हें बर्पा किया गया है, निकाला गया है नौ इंसानी के लिए, उनकी भलाई के लिए, उनकी खैरखाई के लिए, उनकी आखिरत को भला बनाने के लिए। तुम्हारा काम तो यह है कि तुम खैर की दावत दो और नेकी का हुक्म दो और बदी से रोको। इसके बाद एक हिदायत आई है अगले रुकू में, क्योंकि अब बड़ी कश्मकश का दौर शुरू हो चुका था। या अय्युहल लज़ीना आमनू ला तत्तख़िज़ू बितानतन मिन दूनिकुम ला यालूनकुम ख़बाला। ऐ अहले ईमान, तुम अपने भेदी और अपने दिली और जिगरी दोस्त मत बनाओ सिवाय अपने ही में से लोगों को। यानी चूंकि अरसे से रह रहे थे, तीन कबीले यहूद के मौजूद थे, बनू कैनका, बनू नुज़ैर, बनू कुरैज़ा, दो कबीले ये थे जो यमन से आकर आबाद हुए थे, औस और खज़रज। इनके आपस के ताल्लुकात थे, दोस्तियां थी, उठना बैठना था, तमद्दुनी और तहजीबी जो है आपस में मरासिम थे। अब इस्लाम का जब मामला आ गया तो अब मरहला यह है कि एक तसादुम उनके दरमियान चल रहा है, तो मुसलमानों को रोका जा रहा, अब उनसे दोस्ती ना काटो, उनको अपने भेदी ना बनाओ, इसलिए कि तुम समझ गए हो कि अब ये दोस्ती हमारी साबित चल रही है। ला यालूनकुम खबाला, ये तुम्हारे लिए किसी बुराई में कोई कमी नहीं करते। वद्दू मा अनितुम, उन्हें तो महबूब है वो शय जो तुम्हें मुश्किल में डाल दे। कद बदतिल बग़्ज़ाउ मिन अफ़्वाहिहिम, उनके मुंहों से भी उनकी दुश्मनी और उनका इनाद जो है वो जाहिर हो चुका है। वमा तुख्फी सुदूरहुम अकबर, और जो उनके सीनों के अंदर बख्शी है वो इससे भी बड़ा है। इनके अंदर दुश्मनी है, ये तुम्हारे खिलाफ जो है बड़े से बड़ा कदम उठाने से जो है कहीं हिचकिचाएंगे नहीं। तुम ये समझ गए हो कि ये हमारे वही पुराने दोस्त हैं, हमारे तो पुराने खानदानी मुनासिब चले आ रहे हैं। ये तुम्हारा उनके साथ दोस्ताना ताल्लुक जो है ये गोया के एक पॉइंट ऑफ वीकनेस बन जाएगा उम्मत मुस्लिमा के लिए। यह चीज जो है मुसलमानों की जमीयत के लिए मुजिर हो सकती है। हाँ तुम बुलाए तो बुलाई हुई बोला तुम, ये तुम हो जो उनसे मोहब्बत करते हो लेकिन वो तुमसे मोहब्बत नहीं करते। वह तो बिलूल अबिल किताबें कुल नहीं, तुम तो पूरी की पूरी और सारी किताबों को मानते हो, कुरान को भी, तौरात को भी, इंजील को भी। वैदा लकूकुम कालू आमन्ना, और उन लोगों का हाल यह है जब तुमसे मुलाकात होती है तो कहते हैं हम भी ईमान रखते हैं। वैदा खलाओ अद्दू अलैकुम अल अनामिल मिन अल गैस, और जब वो अपने खलवत में होते हैं तो तुम्हारे ऊपर गैज़ और गज़ब की वजह से अपनी उंगलियां काटते हैं। कुल मूतू बि गैज़िकुम, मैं नबी कह दीजिए मरो अपने इसी गैज़ के अंदर, जल मरो अपनी इसी गैज़ो गज़ब और हसद की आग में। इन्नल्लाह अलीम बिज़ात सुदूर, अल्लाह ताला वाकिफ है जो कुछ के लोगों के सीनों के अंदर है। इन तमसस्तुम हसनतुम तसूह, अगर ऐ मुसलमानों तुम्हें कोई खैर पहुंच जाता है, कोई कामयाबी हासिल हो जाती है, भलाई पहुंचती है, उन्हें बहुत बुरी लगती है, खलती है। वह इन तुसिम तुम सैयद तुम यफरहू बिहा, तुम्हें कोई तकलीफ आती है, कोई मुसीबत आ जाती है, कोई नुकसान पहुंचता तो बड़े खुश होते हैं। इन तस्बिरू व तत्तकू, लेकिन ये कि ये कश्मकश तो चलेगी अगर तुमने सब्र की रविश इख्तियार की और तकवा पर कारबंद रहे। ला यदुर्रुकुम कैदुहुम शया, इनकी सारी चालें, कॉन्स्पिरेसीज, इनकी साजिशें जो है तुम्हारा कुछ नुकसान नहीं कर सकेंगी। इन्नल्लाह बिमा यामलूना मुहीत, यकीनन जो कुछ वो कर रहे हैं अल्लाह उनका इहाता किए हुए। अल्लाह से तो नहीं निकल सकते, अल्लाह ने उन्हें घेरे में लिया हुआ है, उनकी सारी चालें, सारी तदबीरें बिलआखिर तो अल्लाह ताला के इहाते के अंदर है। ये दो रुकू जो थे इसमें, दस रुकू जो है नसर सानी के, उनमें ये दो रुकू थे जिनमें मुसलमानों से खिताब हुआ, बुनियादी हिदायत दी गई इस कशाकश के जिम्मे में जो शुरू हो चुकी है, और ये कि मुसलमानों का बुनियादी रोल क्या है, बहसियत उम्मत मुस्लिमा तुम्हारे करने का असल काम क्या है। अब आ रहे हैं छह रुकू 60 आयात मुकम्मल, ये गज़वा उहद के बयान में है। और ये समझ लीजिए कि गज़वा उहद जो है
سن 3 ہجری میں پیش آیا شوال کے مہینے میں. میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ اگرچہ رمضان سن 2 میں غزوہ بدر ہو چکا ہے, اس وقت اس کے تاریخی پس منظر کو ذہن میں رکھیے, 1 سال 1 مہینے پہلے غزوہ بدر ہو چکا, اس کا ذکر آئے گا آگے چل کر قرآن میں, وہ سورہ انفال میں ہے. یہ ترتیب مصحف اس طور سے ہے, وہ زمانی ترتیب کے اعتبار سے ترتیب نہیں ہے. یہ جو شکست ہوئی تھی زبردست قریش کو, اور 70 سرکردہ ان کے لیڈر مارے گئے تھے بدر میں, اس کی وجہ سے ان کے اندر جو ہے انتقام کی آگ بڑھتی ہوئی تھی. آخر عرب تھے, ان کی اپنی ایک روایات تھی, انہوں نے چارپائیوں پر سونا چھوڑ دیا, کوئی چیزیں اچھی غذا استعمال کرنی چھوڑ دی, وہ سوگ کے عالم میں رہے ہیں کہ جب تک انتقام نہیں لے لیں گے اس وقت تک جو ہے اب زندگی کے کسی عیش سے ہم بہرحال اندوز نہیں ہوں گے. بہرحال اگلے ہی سال پھر 3000 کا لشکر تیار کر کے, اب ابو جہل تو مر چکا تھا اور بھی بڑے بڑے, عتبہ ابن ربیعہ بھی مر چکا تھا, وہ تو سب واصل جہنم ہو چکے تھے بدر کے میدان میں. اب ابو سفیان تھے, میں اس لیے ادب سے نام لے رہا ہوں کہ بعد میں وہ ایمان لے آئے, لیکن یہ کہ بہرحال اس وقت تک اب وہ سربراہ تھے قریش کے, ان کی سرکردگی میں یہ لشکر آیا. اس نے پڑاؤ ڈال دیا آ کر دامن احد میں, یہ شمال میں ہے, اگرچہ جنوب سے آیا تھا لشکر تو جنوب میں پڑاؤ ہونا چاہیے تھا, لیکن جنوب میں ہر رات ہے, وہ لاوے کی چٹانوں سے بنے ہوئے میدان ہیں جن پر گھوڑے اور اونٹ چل نہیں سکتے, اس لیے یہ شمال میں جانا پڑتا ہے مدینے کے, وہاں احد ہے. وہاں جب یہ صورتحال حضور کے سامنے آئی تو حضور نے مشورہ کیا, حضور کا کوئی ذاتی رجحان بھی یہی تھا کہ مدینہ میں قلعہ بند ہو کر دفاع کیا جائے, اور یہی بات عبداللہ ابن ابی نے بھی کہی. اب یہ اتفاق کی بات ہے, عبداللہ ابن ابی جو منافقین کا سردار تھا, بات اس کی بھی وہی تھی, نیتیں مختلف ہوتی ہیں, بات ایک ہو سکتی ہے, لیکن یہ کہ جب عام مسلمانوں کے سامنے معاملہ رکھا تو انہوں نے کہا, جوش و خروش کا مظاہرہ کیا کہ ہم اس طرح عورتوں کی طرح بند ہو کر اور مقابلہ کریں, ہمیں تو کھل کر میدان میں مقابلہ کرنا ہے, ہمیں شہادت چاہیے, شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی, تو ہم تو میدان میں چل کر لڑیں گے. حضور نے ان کی رائے پر فیصلہ کر دیا, تو حضور نکلے 1000 کی نفلی لے کر مدینے سے. لیکن اگلی ہی صبح جب وہ لشکر آمنے سامنے ہوئے ہیں تو عبداللہ ابن ابی 300 آدمی لے کر واپس ہو گیا, یعنی یہ 300 منافق تھے عبداللہ ابن ابی کے ساتھی تھے. اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ 3 سال میں مدینے کے اس مسلمان معاشرے میں نفاق کا پودا کتنا جو ہے وہ پروان چڑھ چکا تھا, کہ تقریباً تہائی نفری جو ہے وہ منافقین پر مشتمل تھی, وہ چلے گئے. اور اس کے نتیجے میں دو اور بھی اہل ایمان میں سے دو اور گھرانے تھے, ان کو بھی وقتی طور پر تھوڑا سا تزلزل پیدا ہوا, لیکن پھر اللہ نے ان کو حوصلہ دیا, وہ جمے رہے. اللہ کا وعدہ تھا, جیسے بدر کا وعدہ تھا کہ اللہ تمہیں فتح دے گا, اس میں بھی تھا کہ فرشتے ہم بھیجیں گے, لہذا تھوڑی سی جنگ کے بعد ہی مسلمانوں کو فتح ہو گئی. اور یہ لشکر جو ہے, حالانکہ 1 اور 4 کی نسبت ہے, اب ادھر 700 ہے ادھر 3000 ہے, تو گویا کہ 1 اور 4 سے بھی زیادہ کا معاملہ ہے, 7 چوکے تو 2800 ہوتے ہیں, وہ ہے 3000. لیکن یہ ہے کہ ان کے بھگدڑ جب مچی ہے تو ایک غلطی ہو گئی, حضور نے جو مسلمانوں کے لشکر کے پشت پر ایک درا سا تھا پہاڑ میں, اس درے پر 50 تیر انداز مقرر کر دیے تھے, ایسا نہ ہو کہ دشمن یہاں سے ہماری پشت پر سے بھی حملہ آور ہو جائے, تو دو طرف سے, جس کو پنسر موومنٹ کہتے ہیں, کہ دو طرف سے شکنجے میں ہمیں نہ لے لیا جائے, لہذا 50 جو وہاں تیر انداز مقرر کیے, انہیں حکم تھا کسی صورت میں تم نے یہاں سے نہیں ٹلنا, چاہے تم یہ دیکھو کہ ہم سب ہلاک ہو گئے اور ہمارا گوشت پرندے روچ روچ کر کھا رہے ہیں, لیکن پھر بھی تم نے یہاں سے نہیں ہلنا. ہوا یہ کہ جب انہوں نے دیکھا یہ تو فتح ہو گئی, اب اختلاف ہو گیا, جو ان کے کمانڈر تھے وہ ڈٹے رہے کہ نہیں ہٹنا یہاں سے, بھگ مت جاؤ, لیکن لوگوں نے کہا, تعویل کر لی اپنے طور پر, کہ حضور نے تو شکست کی صورت میں کہا تھا یہ تو فتح ہو گئی ہے, لہذا چلو ہم بھی جمع مال غنیمت جمع کرنے میں اب ہم بھی لگ جاتے ہیں. خالد ابن ولید تھے اس میں کفار کے لشکر کے, جو کیولری کے انچارج تھے, گھڑ سوار جو تھے ان کا رسالے کے افسر خالد ابن ولید, اب وہ بھی بعد میں ایمان لے آئے ہیں, سیف اللہ اللہ نے ان کو خطاب دیا ہے, اس وقت صورت یہی تھی کفار کی طرف سے آئے تھے, ان کی عقابہ اور جو عقابی نگاہ تھی اس نے دیکھ لیا کہ اب وہ درا خالی ہے, تو ادھر تو ہمیں شکست ہو گئی ہے پیچھے سے. انہوں نے پورے پہاڑ کا احد کا چکر لگایا اپنے اس رسالے کے ساتھ, 100 گھوڑوں کی جو بھی نفری ان کے پاس تھی, اور پشت پر سے جو حملہ آور ہوئے ہیں تلپٹ ہو گیا معاملہ. پھر یہ ہے کہ مسلمانوں کے 70 افراد شہید ہو گئے,
हजरत हमजा शहीद हो गए, मुसअब बिन उमैर शहीद हो गए, हुजूर शदीद जख्मी हुए, दंदान मुबारक शहीद हुए, हुजूर पर गशी तारी हुई, इतना खून बह गया, फिर यह कि लड़का चारों तरफ से था कि किस तरह हुजूर को खत्म कर दिया जाए, अफवाह भी उड़ गई कि हुजूर का इंतकाल हो चुका, चुनाचे एक मरहले पर हजरत उमर तलवार छोड़कर बैठ गए कि अब जब हुजूर का इंतकाल हो गया तो अब क्या कहे के लिए हमें लड़ना है। ये कैफियत मुसलमानों पर जो आई है, एक बहुत बड़ी जो समझिए आजमाइश, बहुत बड़ी आजमाइश, बहुत बड़ी आजमाइश। लेकिन उसके बाद फिर यह हुआ है कि हुजूर ने फिर मुसलमानों को हुक्म दिया कि पहाड़ के ऊपर चढ़ जाओ, तो जब कोहे उहद पर चढ़ गए तो अब यह दामन में फौज थी। अगरचे उस वक्त भी कुछ लोगों ने कहा अबू सुफियान से कि हमें पहाड़ के ऊपर चढ़कर उनको खत्म कर देना चाहिए, ये तो बिल्कुल खत्म हो चुके हैं इस वक्त, हम आगे चले इनका पीछा करें और पहाड़ पर जाकर इन्हें खत्म करें। अबू सुफियान ने कहा नहीं, अब ये अल्लाह की तरफ से होता है। उसने कहा कि अंदेशा है वो ऊपर है, ऊपर से वो पथराव भी करेंगे, ये भी करेंगे, ये इसमें ज्यादा हमारा लॉस हो जाएगा, लिहाजा वो चले गए। कोई फैसला कुल फतह उन्हें हासिल नहीं हुई, लेकिन मुसलमानों को एक बहुत बड़ा चरका लग गया। उसका नतीजा क्या निकला कि वो जो साख बन गई थी गज़वाए बदर की फतह के 313 निहत्ते जो है उन्होंने 1000 मुसल्लह लोगों को जो है शिकस्त दे दी थी और उसके पूरे अरब के अंदर धूम मच गई थी, अब वो साख जो है वो एकदम वो डगमगा गई और उसकी वजह से जो मुसलमानों के दिल और हौसले भी पस्त होने लगे। तो इन 6 रुकुओं में आप देखेंगे कि कुछ वाकयात का भी तस्करा है इस जंग के दौरान, जो वाकयात पेश आए उन आयात को तो मैं छोड़ूंगा, इतना वक्त हमारे पास नहीं है। लेकिन एक मेन थीम जो है कि ये आजमाइश जो आती है ये क्यों आती है, ऐ मुसलमानों तुम्हें ये शिकस्त आर्जी जो हो गई थी क्यों हो गई थी, और फिर ये कि हम ये कर सकते थे कि तुम्हारी गलती के बावजूद हम कंडोल कर देते, माफ कर देते और कोई तुम्हारे ऊपर ये सख्ती ना आती, लेकिन हमने चाहा कि तुम अभी आजमाइश में मुबतला हो जाओ, उसकी हिकमत क्या है, उसका फलसफा क्या है। तो ये मजामीन है जो बुनियादी तौर पर इन रुकुओं के अंदर आए हैं। आगाज होता है इसका वह इस गदौ का भी नहल का तुम बेमोमिन मकायदाल, ए नबी जरा याद कीजिए उस वक्त को जबकि आप निकले थे अपने घर वालों के पास से सुबह के वक्त और आप अहले ईमान को मोर्चों पर बिठा रहे थे, वल्लाहु समीउन अलीम, और अल्लाह ताला सब कुछ सुनने वाला और जानने वाला है। इसके बाद जो है कि लोगों ने कहा और अल्लाह ताला की तरफ से भी फिर ये बशारत आ गई कि अल्लाह के फरिश्ते आएंगे और मदद होगी। लेकिन ये कि सूरत हाल जो है वो मैंने तफसील चूंकि आपको किसी कदर बता दी है, हालत जो है वो उलट गई। उसमें कहीं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी जबान मुबारक से ये अल्फाज निकल गए, जब आपके चेहरे मुबारक पर वार पड़ा है, दंदान मुबारक शहीद हुए हैं और ये जो रुखसार की हड्डी है क्योंकि ये इसके ऊपर वार पड़ा था तो खून का फव्वारा छूटा है और इतना खून बहा है कि आप बेहोश हो गए, उस वक्त आपकी जबान से अल्फाज निकल गए, कैफा यहदिल्लाहु कौमन खज़ब वजह नबीहिम बिद्दम, अल्लाह ऐसी कौम को कैसे हिदायत देगा जिसने अपने नबी के चेहरे को खून से रंग दिया। ये बात भी अल्लाह को पसंद नहीं आई, जरा अंदाजा कीजिए, अब्द अब्द वही तरक्का, बंदा बंदा ही है चाहे कितना ही बुलंद मकाम हो जाए, वह रब रब वही तनजल, रब रब है उसकी शान अपनी है, लिहाजा फरमाया लैसा लक मिन अल-अम्र शैउन औ यतूबा अलैहिम औ युअज़्ज़िबहुम फइन्नहुम ज़ालिमून, ऐ नबी आपके हाथ में कोई इख्तियार नहीं है, ये हमारा प्रेरोगेटिव है, हम चाहेंगे तो इन्हें अज़ाब देंगे, चाहें तो हम इनके तौबा कबूल कर लेंगे। आप अंदाजा कीजिए वही खालिद इब्ने वलीद है और उसी को अल्लाह ताला हुजूर से खिताब दिलवा रहे हैं, खालिद सैफुल मिन सुयूफिल्लाह, ये अल्लाह के तलवारों में से एक तलवार है। तो दामन वो जो ताइफ में हुआ था हुजूर ने दुआ नहीं की थी, कोई बद दुआ नहीं की थी, हालांकि फरिश्ता आ गया था कि आप अगर कहें अल्लाह ताला ने मुझे भेजा है मलकुल जिबाल पहाड़ों का फरिश्ता, इन दोनों पहाड़ों को टकरा लूं जिसके बाबैन ये ताइफ की बस्ती आबाद है, नहीं फरमाया, नहीं हरगिज़ नहीं, क्या पता अल्लाह ताला इनकी अगली नस्लों को ईमान की इस्लाम की तौफीक दे। यहां ये उस वक्त जो भी जज्बात की कैफियत हुई, बहरहाल बशरियत से खाली नहीं होता नबी भी, और अगर कहीं कोई खता हो जाती है तो अल्लाह ताला फौरन उसकी इस्लाह फरमा देता, यही महफूजियत और मासूमियत है। तो फरमाया लैसा लक मिन अल-अम्र शैउन, आपका इख्तियार कोई नहीं है, और यतूबा अलैहिम और युअज़्ज़िबहुम, अल्लाह ताला चाहेगा तो उनकी तौबा कबूल कर लेगा, उन्हें रुजू करने की तौफीक देगा, चाहेगा तो अज़ाब देगा, फइन्नहु ज़ालिमून, इसलिए कि जाहिर बात है कि वो ज़ालिमीन में से है, इसमें तो कोई शक नहीं है। अब वो जो पसमुर्दगी मुसलमानों पर तारी हो गई थी, हौसले पस्त हुए,
बहुत बड़ा चरका लगा था। आप समझिए, छोटी सी बस्ती मदीने की, उसमें से 70 अफराद जो है वो शहीद हो गए, घर घर कोहराम मचा हुआ है और औरतें मातम कर रही हैं। खुद हुजूर को जो सदमा पहुंचा उसका थोड़ा सा अंदाजा आप इससे कीजिए। हजरत हमजा की लाश जब सामने लाई गई है कि नाक कटी हुई है, कान कटे हुए हैं, पेट चाक करके कलेजा चबाया हुआ है। अब हमजा कौन है? चचा भी है, साथ खेले भाई और दूध शरीक भाई भी है, खालाजाद भाई भी है, साथ खेले हुए हमजोली भी है, और उनकी लाश इस हालत में आई है। बहरहाल वो कोहे हिमाला, सब्र का कोहे हिमाला कहिए, उस वक्त वो जिस जो अपने जज्बात को काबू में रखा है, लेकिन जब मदीने में आए हैं और अंसार के घरानों से लोगों की, खवातीन के रोने की आवाजें आ रही थी, तो आपकी जबान से भी अल्फाज निकल गए, अम्मा हमजा तो फला बवाकी लहू, हाय हमजा के लिए तो कोई रोने वाली भी नहीं है। इसलिए कि हमजा तो मुहाजिरीन में से है ना, अब यहां रिश्तेदार तो नहीं है उनके। अगर कहीं हमजा मक्के में होता और वहां उसका मासात में मामला हुआ होता तो तूफान मचा होता, अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हमजा उसके साथ ये मामला हुआ, लेकिन ये तो यहां पर तो सूरत हाल और है। पर इस सूरत हाल में अब अल्लाह ताला की तरफ से मुसलमानों की हिदायत और रहनुमाई के लिए पहली बात फरमाई, वला तहिनु वला तहजनु वअंतुम अलऊन इन कुंतुम मुमिनीन। मुसलमानों घबराओ नहीं, न सुस्ती दिखाओ, न गम खाओ, न कोई कम हिम्मती का मुजाहरा करो। हमारा पुख्ता वादा है, तुम ही गालिब आओगे, तुम ही सरबलंद होगे अगर तुम मोमिन हुए। यानी ये कि ये कुछ ऊंच नीच तो होती है, तिलकल अयाम नुदाविलुहा बैनन्नास, बिल आखिर गलबा तुम्हें हासिल होगा, फतेह तुम्हें हासिल होगी, ये हमारा तुमसे पुख्ता वादा है। इन यमसुस कम करहुन फकत मसल कौम करहुन मिसलु। देखो, अगर आज तुम्हें चरका लगा है, जख्म लगा है, तुम्हारे 70 शहीद हो गए, तो तुम्हारे दुश्मनों को भी तो ऐसा ही चरका लग चुका है। क्या उनके 70 नहीं मारे गए थे बदर में? लेकिन उन्होंने तो जो है कम हिम्मती का सबूत नहीं दिया, वो तो दोबारा कमर कस के और 3000 का लश्कर लेकर आ गए। तो तुम जो है अगर अपना दिल थोड़ा कर रहे हो तो ये तो मामला तुम्हारे लिए सही तर्ज अमल नहीं है। और तिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैनन नास, ये दिन है कि जिनको हम जरा लोगों के माबैन उलट फेर करते रहते हैं, ऊंच नीच जो है वो कुछ हम करते हैं, इसमें भी हमारी हिकमत है। वले यालम अल्लाह नजीन आमनू, ताकि अल्लाह जांच ले, परख ले, देख ले कौन वाकई मोमिन है। आखिर पता चल गया ना कि 300 मुनाफिक थे, कैसे पता चलता? अगर ये आजमाइश की घड़ी ना आई होती तो मुनाफिक कैसे मुमय्यिज़ होते? वो तो मुसलमानों में शामिल थे, नमाजें पढ़ते थे, मस्जिद नबवी में सब कुछ था। और ये कि यहां अब कौन कितना साबित कदम है, साबित मालूम हो गया ना। वयत तखिला मिनकुम शुहदा, अल्लाह तुम में से अपने लिए गवाह बना लेना चाहता है। वल्लाहु ला युहिब्बुल ज़ालिमीन, अल्लाह ज़ालिमों से मोहब्बत नहीं करता। ये ना समझो कि कुफार से और मुश्रिकीन से कोई मोहब्बत है उसे, जिसकी वजह से कि उसने आर्जी तौर पर ही सही उन्हें कोई फतह दे दी है। वले युमहिसल्लाहुल लज़ीना आमनू, अल्लाह चाहता अहले ईमान को बिल्कुल पाक कर दे। तमहीस कहते हैं किसी चीज को छांट कर अलहदा कर देना, बहसो तमहीस। आप पहले कुरेदते हैं जमीन को, फिर ये कि उसमें से जो भी कंकर निकले हैं, फिर उनको अपने एक खास किस्म के कंकर आपको चाहिए, तो फिर फटक कर उन कंकरों को अलहदा करते हैं। तो अब ये कि द्वारे अंदर गड़बड़ है, कुछ मोमिनीन सादिकीन भी है, कुछ मुनाफिकीन भी शामिल हो गए। कानून तो सबके सब मुसलमान है, लेकिन अल्लाह चाहता है कि अहले ईमान को बिल्कुल पाक और खालिस कर ले। वह भक्त काफिरीन और काफिरों को फिर मिटा दे। अब हसीब तो मतद खुलन जन्ना, अब ये आयत सूरह बकरा में भी आई थी। अब हसीब तो मतद खुलन जन्ना वलम्मा यातकुम मसल लजीन खलाउ मिन कब्लकुम मसतहुम अलबासाउ वद्दराउ वजुलजलु हत्ता यकूल रसूल वल्लजीन आमनु माहु बता रसूलुल्लाह अला इन नसरुल्लाह करीब। अब यहां पर भी वो आ गई, अब हसीब तो मतद खुलन जन्ना, क्या तुमने समझा था कि जन्नत में दाखिला हो जाएगा ठंडे ठंडे? लंबा यालमिल्लाहुल्लज़ीन जाहदू मिनकुम, अभी तो अल्लाह ने देखा ही नहीं है कि तुम में से कौन वाकईतन जिहाद करने वाले हैं। वयालमस्साबिरीन, अभी अल्लाह ने पूरी तरह इम्तहान लेकर नहीं देखा है कि कौन है हकीकत में सब्र करने वाले। वलकद कुंतुम तमन्नौन अल-मौत मिन क़ब्ल अन तल्क़ौहु, इससे पहले तो तुम मौत की तमन्नाएं किया करते थे, शहादत की, मौत की आरजू करते थे, इससे पहले कि तुम मौत से तुम्हारी मुलाकात होती। फकद रहे तुम हो, अब तुमने उस मौत को बहुत करीब से देख लिया है। वह अंतुम तक जरूर वह मां मोहम्मद रसूल, और देखो मोहम्मद इसके सिवा कुछ नहीं कि अल्लाह के रसूल है। कद खलक मिन कबल ही रसूल, उनसे पहले भी बहुत से रसूल गुजर चुके हैं। अफहिम माता कतल कलक तुम अलाकाबिकुम, तो क्या अगर वो फौत हो गए या कत्ल हो गए तो तुम अपनी एड़ियों के बल वापस मुड़ जाओगे?
मोहम्मद ने तुम्हें हिदायत का रास्ता दिखाया, तुम हिदायत पर आ गए, मोहम्मद का फर्ज पूरा हो गया। अब मोहम्मद का इंतकाल तो होना ही, एक वक्त तो आएगा, तो क्या तुम इस मिशन को छोड़ दोगे? ये गोया के रूए सकुन है उस वाक्य पर कि बहुत से लोगों के दिल इस अफवाह पर बैठ गए थे कि हुजूर का इंतकाल हो गया, यहां तक कि हजरत उमर जैसा शख्स जो है तलवार फेंक कर बैठ गया। वबा मोहम्मद रसूल कद खलक मिन क़ब्लिही रसूल अफई माता खुतिल अनकलतुम अला अक़ाबिकुम वमन यनक़लिब अला अक़िबैही फलयदुल्लाहु शैया, जो कोई अपनी एड़ी के बल लौट जाएगा वो अल्लाह का कोई नुकसान नहीं करेगा, वसयज़िल्लाहु शाकिरीन, अल्लाह ताला बदला देगा अपने शुक्रगुजार बंदों को। वमा काना लिनफ्सिन अन तमूत इल्ला बिइज़्निल्लाहि किताबन मुअज्जला, और किसी जान पर मौत वारिद नहीं हो सकती मगर अल्लाह के इज़्न से, और हर एक की मौत का वक्त मुअय्यन है, लिखा हुआ है। वह मयूरी सवाब दुनिया रोते ही बिना, अब जो कोई दुनिया का को चाहता है सवाब, कोई माले गनीमत की तलब में जो है वो आया हुआ है, तो उसे वही कुछ मिलेगा। वह मयूरी सवाब आखिरत रोते ही बिना, और जो वाकई आखिरत का सवाब चाहता है, वहां का अजर चाहता है, हम उसमें से उनको देंगे, वह समझे शाकिरीन, और हम शुक्र करने वालों को बदला देंगे। वह कायम बिन नबी कातलमाहौर कसीर, और कितने ही नबी ऐसे गुजरे हैं जिनके साथ होकर अल्लाह वालों ने जंग की है। तुम पहले ही तो नहीं हो, मोहम्मद कोई नए नबी नए नवेले रसूल नहीं है, मा कुन तो बिना बिना रसूल, उनसे पहले आ चुके, अगर 313 रसूल है तो 312 तो आ चुके हुजूर से पहले, बाद रिवायात में आया रसूलों की तादाद 313 है, नबियों की तादाद 1,25,000 है, तो इस हवाले से कितने ही नबी आए, कितने रसूल आए, और इससे पहले भी हक़ो बातिल के मारके होते रहे, तो ये लेकिन जो उनके साथ थे उन्होंने नबी के साथ जब होकर जंग की अल्लाह के राह में, फमा वहनू लिमा असाबहुम, तो जो तकलीफें भी उन पर आई उस पर उन्होंने हिम्मत नहीं हारी, लिमा असाबहुम फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में जो तकलीफ भी उन पर आई, वमा ज़ौफू, न वो सुस्त हुए, वह मस्तकानू, और ना उन्होंने हिम्मत हारी। वल्लाहु युहिब्बुस साबिरीन, वल्लाहु युहिब्बुस साबिरीन, अल्लाह तो सब्र करने वालों से मोहब्बत करता है। वमा काना कौलहुम इल्ला अन क़ालू, उनका कौल तो यही था हर हाल में, उन्होंने यही कहा, रब्बना फिर लना ज़ुनूबना व इसराफना फी अम्रना, ऐ रब हमारे बख्श दे हमारे लिए हमारे गुनाह और हमारी खताएं, और हमसे अगर कोई ज्यादती हो गई है हमारे मामले में, वसब्बित अक़दामना, हमारे कदमों को जमा दे, वंसुरना अलल क़ौमिल काफिरीन, और हमें काफिरों पर के खिलाफ हमारी मदद फरमा। फ़ाताहुमुल्लाहु सवाबद दुनिया व हुस्ना सवाबिल आखिरा वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, तो अल्लाह ताला ने उन्हें दुनिया का सवाब भी दिया, दुनिया की कामयाबी भी दी, और आखिरत का बेहतरीन सवाब अता फरमाया, और यकीनन अल्लाह मोहब्बत करता है मुहसिनीन से। अब इसके बाद जो आयत है 16वें रुकू में, ये बहुत ही जामे है, इस पूरे मामले पर तबसरा है कि मुसलमानों ये देखो, ये तुम्हें आर्जी शिकस्त से दो चार क्यों होना पड़ा, हमने वादा खिलाफी नहीं की, हमारा वादा था कि मदद आएगी और तुम्हें फतह मिल जाएगी, फतह हो गई थी। वलकद सदक़कुम अल्लाहु वादहु, देखो मुसलमानों तुमसे अल्लाह ने अपना वादा सच्चा कर दिया था, इस तहसूनहुम बिइज़्निही, जबकि तुम उनको काट रहे थे, वो जिस तरह की गाजर मूली काटी जाती है अल्लाह के इज़्न से, इस तरह तुम काट रहे थे। हत्ता इज़ा फशिलतुम, यहां तक कि जब तुम ढीले पड़े, डिसिप्लिन, जब डिसिप्लिन के अंदर ढील दी तुमने, हुक्म नहीं माना आपने उस कमांडर का, लोकल कमांडर की खिलाफ वर्जी की, हुजूर के हुक्म की तो तावील कर ली, चलिए कि हुजूर ने शिकस्त की सूरत में बताया था यहां तो फतह हो गई है, पर जो लोकल कमांडर वो तो इंसिस्ट कर रहा है, और जाहिर बात है डिसिप्लिन में तो आपको पाबंदी करनी है लोकल कमांडर की। हताइजा फशिल तुम, जबकि तुमने ढीलेपन का सबूत दिया, वह तनाजा तुम फिल अम्र, और तुम झगड़े आपस में, और तुमने ये जो है तावील की और इख्तलाफ किया, वह आसे तुम बिबाद मारा तुम मातहबून, और तुमने नाफरमानी की अपने उस कमांडर की, इसके बाद कि अल्लाह ने तुम्हें वो चीज दिखा दी जो तुम्हें पसंद है, फतह या माले गनीमत, दोनों मफहूम हो सकते हैं, जो तुम्हें पसंद है माले गनीमत, मेरे नजदीक माले गनीमत यहां नहीं है मुराद, बल्कि फतह, फतह पसंद है तुम्हें, इसलिए कि माले गनीमत का कानून गज़वाए बदर के बाद आ चुका था, उससे पहले हमेशा यह होता था जो जिसके हाथ जो चीज आ गई वो उसी की है, लिहाजा सब दौड़ते थे जल्द से जल्द जितना भी हम समेट सके समेट लें, लेकिन गज़वाए बदर के बाद हो चुका था, सारा माल जमा करो, पांचवा हिस्सा बैतुल माल का, और बाकी चार हिस्से जो है वो मुजाहिदीन में तकसीम हो जाएंगे, जो सवार है उसको दोहरा हिस्सा, जो पैदल है उसे अकेला हिस्सा, बराबर बराबर,
लिहाजा हम गामाल गनीमत के लिए बाल बाल करने की जरूरत नहीं थी, हर एक को इत्मीनान होना चाहिए था कि हमारा हिस्सा तो हमें मिल जाएगा चाहे हम यहां खड़े रहें। लेकिन फतह जो है असल में जब यहां दुनियावी कामयाबी को आदमी मकसूद बना लेगा तो उससे खता हो जाएगी। तसव्वुर यह रहना चाहिए कि कामयाबी सिर्फ आखिरत की कामयाबी है, दुनियावी कामयाबी मकसूद नहीं है। अल्लाह ताला दे दे नूरुल आला नूर, उसका फजल है उसका करम है, लेकिन नहीं, हमें जो मतलूब है वो दर हकीकत आखिरत की कामयाबी है। मिम्बाद माराकुम मा तुहिब्बून, मिनकुम मन युरीदु दुनिया व मिनकुम मन युरीदु आखिरा। तुम कुछ गड़बड़ से हो, अभी तुम में से ऐसे लोग भी हैं कि जिनका असल मकसूद दुनिया है और ऐसे भी है कि जिनका असल मकसूद आखिरा है। सुम्मा सरफकुम अनहुम लियब्तलियकुम, हम ये कर सकते थे कि इसके बावजूद कंडोन कर देते तुम्हारी इस गलती को, इसके बावजूद तुम्हें कोई गजब ना पहुंचने देते, लेकिन नहीं, हमने खुद तुम्हारा रुख मोड़ दिया उनकी तरफ से ताकि तुम्हारी आजमाइश करें, लियब्तलियकुम, ताकि तुम्हें इब्तिला में डालें, ताकि इस इम्तहान में से तुम गुजरो। वरना यह कि आज कंडोन कर देंगे, ये कमजोरी तो जू की तू रहेगी। आज तुम्हें सबक मिल रहा है कि नज्म की अगर तुमने खिलाफ वर्जी की है तो यह नतीजा निकला है, तो आइंदा जो है तुम अपने नज्म को, डिसिप्लिन को, समवतात के निजाम को मजबूत रखोगे। तो ये तुम्हारी तरबियत का के लिए लाजमी था कि यह चरखा तुम्हें लगता। वला कदफान को, जो खता तुमसे हुई अल्लाह माफ कर चुका है, वल्लाहु ज़ु फ़ज़्लिन अलिल मोमिनीन, और अल्लाह ताला जो है अहले ईमान पर बहुत बड़ा फजल करने वाला है। यही बात आगे चलकर कही जा रही है, वले यब्तली अल्लाहु मा फी सुदूरिकुम, अल्लाह चाहता है कि तुम्हारे सीनों में जो कुछ है उसको जांच ले, कितना ईमान है, कितना खोट है, कितना ज़रे खालिस है, कितना ईमान है, कितना निफाक है, कितनी दुनिया की मोहब्बत है, कितनी आखिरत की मोहब्बत है, कितनी अपने रिश्तेदारों और दोस्तों की मोहब्बत है, कितनी अल्लाह और उसके रसूल और अहले ईमान की मोहब्बत है। अल्लाह जो है इन आजमाइशों की भट्टियों में से गुजार कर और तुम्हारा जो है पूरी तरीके से हिसाब ले लेना चाहता है। वले युमहिस माफी कुलूबिकुम, जो कुछ तुम्हारे दिलों में है उसे पाक कर लेना चाहता है। वल्लाहु अलीमुन बिज़ातिस्सुदूर, और यकीनन अल्लाह ताला तुम्हारे सीनों में जो कुछ है उसे वाकिफ है, लेकिन जाहिर कर देना चाहता है, सबको मालूम हो जाए कि कौन क्या है, हु इज हु, यह मालूम हो जाना चाहिए। 17वें रुकू में अब हुजूर की दो शानों का बयान आया है बहुत ही उमदगी के साथ, कि और उसमें शान इमारत जो है यूं समझिए, क्योंकि हुजूर अल्लाह के रसूल भी थे लेकिन इस वक्त सिपे सालार भी तो हुजूर ही थे ना। मक्के में हाकिम कौन थे? हुजूर थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। काजी उल-क़ज़ात कौन थे? हुजूर थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमाम कौन थे? खतीब कौन थे? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो यहां जो इमारत का मनसब है जो हुजूर को हासिल था, मुसलमानों की इमारत, एक अमीर में क्या सिफात होने चाहिए, इसलिए कि ये काम तो आगे भी होना है, अल्लाह के दीन के लिए जिहाद होने हैं, अल्लाह के दीन के लिए जमातें बनेंगी, तो उन्हें देखना चाहिए कि अमीर के अंदर क्या औसाफ होने चाहिए। वो हुजूर का वो नक्शा बयान किया जा रहा है जो हमारे लिए हमेशा के लिए रहनुमाई बन जाएगा। फबिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिंता लहू, तो ऐ नबी ये बड़ी अल्लाह की रहमत का मामला है कि आप इनके हक में बहुत नरम है। वलौ कुंत फज़्लन ग़लीज़ल क़ल्बे, और अगर होते आप तुंद खू और सख्त दिल, लनफ़ज़्लु मिन हौलिक, ये सब छट जाते आपके इर्द गिर्द से चले जाते छोड़कर। वो जो इकबाल ने कहा है, कोई कारवां से टूटा कोई बदगुमा हरम से, कि अमीर कारवां में नहीं खुए दिल नवाजी। ये खुए दिल नवाजी जो है किसी भी सरबराह के लिए, अपने साथियों के लिए, कि उनको ये एहसास दिलाए कि हम इनके साथी हैं, हमें भी अहमियत देते हैं, हमारी हमसे भी राय पूछते हैं, हमारी बात को भी तवज्जो से सुनते हैं। जब तक ये कैफियत नहीं होगी, फबिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिंता लहू वलौ कुंत फज़्लन ग़लीज़ल क़ल्बि लनफ़ज़्लु मिन हौलिक फ़ाफ़ु अन्हु, तो इनकी खताओं से दरगुजर करते रहा कीजिए। वस्तग़फिर लहू, और न सिर्फ खुद दरगुजर फरमाए, अल्लाह से इस्तग़फ़ार करते रहा कीजिए इनके लिए, अल्लाह इनको बख्श दे, इनसे खता हो गई, गलती हो गई, अल्लाह इनको माफ़ फरमा दे। वह शामिल हूं फिल अम्र, और इन्हें अपने मशवरे में शामिल रखिए। यह नहीं कि चूंकि इन्होंने एक मरतबा यह मुकाबला किया था लिहाजा आइंदा से इनकी कोई बात नहीं सुनी जाएगी, नहीं, मशावरत में शामिल रखिए, इसलिए कि इससे एक सेंस ऑफ बिलोंगिंग पैदा होती है कि हमारी बात भी सुनी जाती है, ठीक है, हमें भी बात कहने का मौका है, ये दस्तूर जुबामंदी है, कैसी कैसा तेरी महफिल में, यहां तो बात करने को तरसती है जुबान मेरी, नहीं, मौका होना चाहिए, रुफका को अपनी बात कहने का भरपूर मौका दिया जाए। फैजा आजमता,
लेकिन मशवरे के बाद जब आप फैसला कर लें, और यहां वागमता है, वाहिद की जमीर है, जब आप फैसला कर लें, कोई गिनती से नहीं होगा कि 1500 आदमी जमा है तो चूंकि यहां पे 800 की राय ये है तो लिहाजा ये फैसला हो गया, 700 की राय जो है वो रद्द कर दी, नहीं। यहां ये कि आखिरी फैसला अमीर के हाथ में है, मशवरा खुला हो, बात हो पूरी। फैजा आजमता, जब आप फैसला कर ले, फतवक्कल अल्लाह, तो अल्लाह पर तवक्कुल कीजिए, इन्नल्लाह युहिब्बुल मुतवक्किलीन, यकीनन अल्लाह ताला तवक्कुल करने वालों से मोहब्बत करता है। इन यंसुरकुमुल्लाह फला ग़ालिब लकुम, अरे मुसलमानों अगर अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा तो कोई तुम पर गालिब नहीं आ सकता। वही यख्ज़ुलकुम, और अगर खुदा ने खास्ता अल्लाह ही तुम्हारा साथ छोड़ दे, फमन ज़ल्लज़ी यंसुरकुम मिन बादे, फिर कौन है जो तुम्हारी मदद कर सकेगा उसके बाद। वअलल्लाहि फलयतवक्कलिल मोमिनून, और अल्लाह ही पर तवक्कुल करना चाहिए अहले ईमान को। एक शान तो यह है बहसियत अबीर के, एक शान क्या है, हुजूर का बुनियादी अमल क्या था, आपने अपने साथियों की तरबियत किस अमल से की है, किस तौर से की है, ट्रेनिंग प्रोग्राम क्या था। लकद मन्नल्लाहु अलल मोमिनीन इसबास फीहिम रसूलन मिन अन्फुसिहिम, अल्लाह ने बड़ा एहसान किया अहले ईमान पर कि उठाया उन्हीं में से एक रसूल जो उन्हीं में से है। हम बशर हैं, हुजूर भी बशर थे, और उनके नसीब क्या कहने, जो कर्शी थे, कुरैश थे, उन्हीं में से हुजूर थे, जो बनू हाशिम थे और उनमें से हुजूर थे, लेकिन थे उन्हीं में से। फरमाया उन्हीं में से एक रसूल, कोई फरिश्ता आ जाता वो हमसे कोई बात कहता तो हम कहते मियां तुम तो फरिश्ते हो, तुम्हें तो कोई जरूरत जिंदगी की है नहीं, न तो कोई ख्वाहिशात है, तो तुम जो चाहो देखी के काम करते चले जाओ, हमारे साथ तो 100 दिलंदर लगे हुए। लेकिन ये कि इंसानों ही में से रसूल भेजे हैं, उनके साथ भी वो सारे तकाजे थे, पेट उन्हें भी लगा हुआ था, भूख उन्हें भी लगती थी, गज़वाए अहज़ाब में पत्थर आपने भी बांधा है अपने पेट पर, और खून जो फव्वारा छूटा है आपके जख्म लगने से भी, तो आप उन्हीं में से एक शख्स को रसूल बनाया है। और वो क्या करता है, यतलू अलैहिम आयाती, दो दफा ये मजमून आ चुका है सूरह बकरा में, हजरत इब्राहिम और इस्माइल की दुआ क्या थी, रब्बना वबअस फीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका वयुअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमा वयुज़क्कीहिम। फिर 18वें रुकू में आया, कमा अरसलना फीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना वयुज़क्कीकुम वयुअल्लिमुकुमुल किताबा वल हिकमा। अब तीसरी मरतबा आ रहा है। ये चार हैं अल्फाज के जो निहायत अहम है, और इनमें हुजूर का बुनियादी तरीके तालीम व तरबियत, वो क्या है, अल्लाह की आयात पढ़कर सुनाई जाए। इसलिए कि आयात कुरानिया ही मंबा और सरचश्मा है ईमान का, यकीन का। वो जिंस नहीं ईमान जिसे ले आए दुकान फलसफा से, ढूंढे से मिलेगी आकिल को ये कुरान के सिपाहों में। फिर युज़क्कीहिम, जब ईमान दिल में पैदा हो जाएगा तो तस्किया खुद ब खुद हो जाएगा, पतझड़ में पत्ते झड़ जाते हैं कि नहीं दरख्तों पर से। इसी तरीके से बुरे आबाल दर हकीकत जिस्म के अंदर, दिमाग में, दिल में बुराइयां हैं जिसकी वजह से बुरे आबाल का जहूर हो रहा है। दिमाग और दिल की सफाई हो जाएगी, ये सब बुराइयां झड़ जाएंगी। युज़क्कीहिम वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, और तालीम देता है उन्हें किताब और हिकमत की। वइन कानू मिन क़ब्ल लफी ज़लालिम मुबीन, और इससे पहले तो यकीनन तुम बड़ी खुली गुमराही के अंदर मुब्तला थे। फिर फरमाया वही फलसफा, वमा असामकुम यौमल तकल जमान फबिइज़्निल्लाह, देखो जो कुछ ये दो लश्कर जब आपस में भिड़े थे जिस रोज, यानी ये ग़ज़वा उहद, तो जो कुछ तुम पर पड़ा है वो अल्लाह के इज़्न के बगैर नहीं आया है। ये जो आर्ज़ी शिकस्त हुई है ये भी इज़्न रब के बगैर, इज़्न रब के बगैर तो पता भी नहीं हिलता, तो अल्लाह के इज़्न के बगैर नहीं है। वमा असामकुम यौमल तकल जमान फबिइज़्निल्लाह वलियअलमल मोमिनीन, वही फलसफा दोबारा, अल्लाह देख लेना चाहता है कौन है हकीकी मोमिन, यकीन रखने वाले। वलियअलमल लज़ीना नाफ़क़ू, अल्लाह चाहता है कि छल्ली लगा दे, मुनाफिक अलहदा हो जाए। वो हो गए 300 चले गए, नुमाया हो गए, लोगों को मालूम हो गया कौन क्या है। हालांकि मस्जिद नबी में जब हुजूर खुतबा लेने खड़े होते थे तो ये अब्दुल्लाह इब्ने उबै, चूंकि सरदार था बड़ा, खजरज का सरदार था, और हुजूर की आमद से पहले उसकी ताजपोशी होने वाली थी, वो यसरब का बादशाह उसके बनाने वाले थे। हुजूर आ गए, बेताज बादशाह आ गया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उसके वो सारे ख्वाब चकनाचूर हो गए, लिहाजा उसको शरीर दुश्मनी थी हुजूर से। लेकिन वो अपनी चौधराहट जिताने के लिए जब हुजूर खुतबा देने खड़े होते थे तो पहले खुद खड़ा होता था, देखो लोगों ये अल्लाह के रसूल है, इनकी बात बड़ी तवज्जो से सुनना। लेकिन यह कि दिल में उसके ईमान नहीं था। अब ये छल्ली लगी है तो पता चला ना कि कौन क्या है, अब्दुल्लाह इब्ने उबै की हकीकत क्या है।
वले यार अबल नजीर नाफकू, अल्लाह जान लेना चाहता है कि कौन मुनाफिक है। वला तहसबन्ना, ये वो आयत फिर आ गई है जो सूरह बकरा में हम पढ़ चुके थे। वला तकूलू लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाह अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशुरून, याद है 19वें रुकू की, यहां पे वला तहसबन्ना लजीन कुतिलू फी सबीलिल्लाह अमवाता, हरगिज मत समझना उनको जो अल्लाह की राह में कत्ल हो जाए कि वो मुर्दा है, बल अहयाउन, नहीं वो जिंदा है। इंद रब्बिहिम युरज़कून, वो तो अपने रब के पास रिस्क पा रहे हैं, अल्लाह की नेमतों में से बहरा अंदोज हो रहे हैं। इसलिए कि समझ लीजिए जो अल्लाह की राह में कत्ल हो जाए उसका मामला यौम क़यामत के लिए मुअख्खर नहीं किया जाता, डायरेक्ट उसका दाखिला जन्नत में है। वो मामला जो है आलम बरज़ख़ उस पर नहीं आता, उसका मामला तो जू का तू सीधे बगैर किसी दरमियानी किसी और मरहले के। तो वो तो अपने रब के पास पहुंच गए, वहां रब की जो रिस्क है उसकी नेमतें हैं उससे मुस्तफीद हो रहे हैं। फरहीन बिमाहताहुमुल्लाह मिन फज़लिही, खुशियां मना रहे हैं, और वो जो अल्लाह ने अपने फजल से उन्हें वहां अता कर दिया है। वयस्तबशिरून बिल्लज़ी लम यलहक़ू बिहिम मिन खल्फिहिम, और वो खुश वक्त हो रहे हैं उन लोगों के जिक्र से जो अभी उनके साथ शामिल नहीं हुए, पीछे रह गए। काश वो भी जल्द अज जल्द आए, देखें अल्लाह की नेमतें जो है उनसे बहरावर हूं, हमारे वो साथी हमारे वो भाई जो अभी इस नेमत से जो है महरूम है। अल्लाह खौफ अलैहिम वला हुम यहज़नून, कि आखिरी अंजाम तो यही है कि उनके लिए न कोई खौफ है और न कोई हुज़्न। यस्तबशिरून बिनियमति मिनल्लाहि व फज़लिन, वो तो खुशियां मना रहे हैं अल्लाह ताला की नेमतों और उसके फजल में। वअन्नल्लाह ला युज़ीउ अज्रल मोमिनीन, ये बहस जो है जो छह रुकूओं पर मुश्तमिल है, अब यूं समझिए कि उसका इख्तिताम हो रहा है। वला यहसबन्ना लज़ीना कफरू अन्नमा नुम्ली लहुम खैरुन लिअन्फुसिहिम, हरगिज़ ना समझे ये काफिर की जो ढील हम इन्हें दे रहे हैं तो ये उनके हक में बेहतर है। ढील थोड़ी सी मिल गई ना, मुसलमानों को एक चरका लगाकर चले गए तो थोड़े वक्त के लिए उनके अंदर एक दोबारा कॉन्फिडेंस पैदा हो गया। इन्नमा नुम्ली लहुम, हम उनको ये ढील इसलिए दे रहे हैं लियज़दादू इस्मन, के और गुनाह जमा कर लें और वो बड़े से बड़े अजाब के मुस्तहिक बनते चले जाएं। ये ढील उनके लिए खैर नहीं है, उनके लिए शर है। वला यहसबन्ना लज़ीना कफरू अन्नमा नुम्ली लहुम खैरुन लिअन्फुसिहिम, इन्नमा नुम्ली लहुम लियज़दादू इस्मन वलहुम अज़ाबुन मुहीन, उनके लिए इहानत आमेज़ रुस्वाकुन अज़ाब है। मा कारु अल्लाह लियदर अल-मुमिनीन अला मा अंतुम अलैह, और ए मुसलमानों देखो अल्लाह का ये तरीका नहीं है कि जो हालत तुम्हारी है उसी पर तुम्हें छोड़े रखे। हत्ता यमीज़ अल-खबीस मिन अत-तय्यिब, वो तुम्हारे दरमियान छांटी कर लेना चाहता है, कितना मवाद पाकीजा है, कितने मोमिनीन सादिकीन है और कितना यहां पर गंदगी जमा हो गई है मुनाफिकीन की शक्ल में। कानूनी तौर पर तो सब मुसलमान है, तुम भी मुसलमान वो भी मुसलमान, लेकिन हत्ता यमीज़ अल-खबीस मिन अत-तय्यिब, पाक को नापाक से अलग कर देना चाहता है। वह मा कान अल्लाह लियुत्लियकुम अल-गैब, और ये अल्लाह का तरीका नहीं है कि तुम्हें गैब पर मुतला कर दे। नबी को तो करता है, नबी को तो मालूम था कि किसके दिल में निफाक है, लेकिन ये कि ये इल्म गैब अल्लाह अपने नबी को देता है। लाकिन अल्लाह यज्तबी मिन रुसुलिही मन यशा, अपने रसूलों में से जिसको चाहता है इसका इल्म दे देता है, गैब का जितना इल्म चाहता है रसूलों को देता है, लेकिन आम लोगों को नहीं दे सकते। तुम्हें कैसे मालूम होता ये मुनाफिक है अगर ये इम्तिहान न होता और आजमाइश न होती। फ़ामिनु बिल्लाहि व रसूलिही, पस ईमान लाओ अल्लाह पर और उसके रसूलों पर। व इन तूमिनु व तत्तकू, फिर अगर तुम ईमान पर कायम रहोगे तकवा पर कायम रहोगे, फलकुम अजरुन अज़ीम, तुम्हारे लिए बहुत बड़ा अजर होगा। वला यहसबन्ना अल्लज़ीना यबख़लूना बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही हुवा खैरन लहुम, और वो लोग के जो बुखल कर रहे हैं उस माल के बारे में जो अल्लाह ने उनको दिया है, वो ये न समझे कि ये उनके लिए खैर है, क्योंकि जंग हुई थी उसके लिए साजो सामान असलाह उसके लिए इंफाक की भी जरूरत थी, लिहाजा एक जो है उधर भी इशारा कर दिया गया कि जिन लोगों ने इस मौके पर बुखल से काम लिया और अपनी जो है वो जेबें जो है वो बंद रखी या अपनी तिजोरियों के दरवाजे जो है वो कफल रखे, वो ये ना समझे कि माल हमारे पास है तो ये हमारे खैर के लिए, बल हुआ शर्रुल लहुम, यही माल उनके लिए अजाब का जरिया बनेगा। सयुतम वकूला मा बखिलू बिही यौमल क़यामा, जिस माल में इन्होंने बुखल किया था उसका तौक बनाकर इनके गर्दनों में डाला जाएगा क़यामत के दिन। वलिल्लाहि मीरासु समावाति वल-अर्ध, अल्लाह ही के लिए है मीरास विरासत आसमानों और जमीन की। वल्लाहु बिमा तअमलूना खबीर, और जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह उससे बाखबर है। यहां छह रुकू वो खत्म हो गए, पूरी 60 आयात है, छह रुकू है,
ये गज़वे उहद, उसके कुछ हालात वाकयात का भी बयान हुआ, उस पर तबसरा भी हुआ, लेकिन अहम तरीन लड़ी जो है इसमें वो मैंने आपके सामने पूरी तरीके से नुमाया कर दी है कि अल्लाह ताला की हिकमत बालेगा ये है कि इम्तिहान आए, आजमाइशें आए, ताकि दूध का दूध पानी का पानी जुदा हो जाए, हत्ता यमीज़ अल-ख़बीसा मिन अत्तय्यिब, वरना आइंदा इससे बड़े बड़े मराहिल आने वाले हैं। अगर इसी तरह कच्चे पक्के मिलकर तुम आगे जो है चलते रहे तो फिर आगे इससे बड़ी नाकामियों से साबका पेश आ सकता है। फिर तुम्हें अपनी कोताही का भी एहसास हो जाए कि नज़्म की खिलाफ वर्जी करके वो जो फतह थी उसको तुमने शिकस्त में बदलवा लिया। हमें इल्जाम नहीं दे सकते, हमने तो अपना वादा सच्चा कर दिया था। अब आखिरी दो रुकू जो है सूरह मुबारका के, उनमें से पहला जो है यानी 19वां रुकू, इसमें कुछ बातें अहले किताब का रूह सखुन है, कुछ मुसलमानों से है, कुछ मुनाफिकीन से है। अहले किताब का तो यह कि उन्होंने ये कहा लक़द समिअ अल्लाहु क़ौला अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा फ़क़ीरुन वा नहनु अग़निया, और इनमें मुनाफिक भी शामिल है। अल्लाह ने सुन ली है बात उनकी जिन्होंने कहा था अल्लाह फकीर है हम गनी है, अल्लाह मांगता है हमसे दो, अल्लाह के राह में दो तो वो फकीर हुआ, हमसे मांग रहा हम गनी हुए। लिहाजा अल्लाह ने फरमाया सदक तो मा कालू, हम लिख लेंगे जो कुछ ये कह रहे हैं। इसमें बड़ा गजब है कि फिर जो इसकी पादाश इनको भुगतनी पड़ेगी अपने इस कौल की अच्छी तरह जान ले। इसी तरह एक यहूद की तरफ से यह मुतालबा भी था कि हमसे तो अल्लाह ने वादा किया था कि किसी नबी और रसूल को न मानना जब तक कि वो ऐसी कुर्बानी पेश न करे कि आग ऊपर से उतरकर उस कुर्बानी को खा जाए। ये पुराने जमाने में ऐसा होता भी था बिलफेल, लेकिन ये कि उसका जवाब दिया गया कि तुम्हारे पास इससे पहले रसूल आते रहे जिन्होंने ऐसी निशानियां भी दिखाई, तुमने उनका इनकार क्यों किया। दर हकीकत तो तुम्हारी नीयतों के अंदर फसाद है, लेकिन अब अल्लाह ताला का तो पुख्ता फैसला ये सब जो सूरह अनाम में हमारे सामने आएगा कि ऐसा हिस्सी मौजदा हम कोई नहीं दिखाएंगे, बस हमारा मौजदा ये कुरान है, जिसे हक को पहचानना हो समझना हो इस कुरान से समझे, नहीं तो दफा हो। अल्लाह को तुम्हारी जरूरत नहीं है, तुम्हें अल्लाह की जरूरत है। फरमाया कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व इन्नमा तुवफ़ूना उजूरकुम यौमल क़ियामा, मरना तो हर एक को है, हर जान को मौत का मजा चखना है, और जो भी तुम्हारी अजर है, सवाब है, बदले हैं, उजरतें हैं तुम्हारे अमल के जो हासिल है वो भरपूर दे दिए जाएंगे तुम्हें दुनिया में दो क़यामत के दिन। और यहां फिर वो अब आयत आ गई है जो सूरह बकरा की थी, वला नब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूइ व नक़्सिन मिनल अमवालि वल अन्फुसि वस समरात, यहां जरा ये मजहूल के सीगे में आई, लतुम्लवुन्न फी अमवालिकुम व अन्फुसिकुम, ऐ मुसलमानों तुम्हें लाज़िमन आजमाया जाएगा तुम्हारे मालों में भी और जानों में भी, जानी नुकसान भी तुम्हें होगा, तुम्हें आजमाइश आएगी, माली नुकसान भी होंगे। वला तस्मउन्न मिनल लज़ीना उतुल किताब व मिन क़ब्लिकुम व मिनल लज़ीना अशरकू अदन कसीरा, और तुम्हें लाज़िमन सुननी पड़ेगी अहले किताब से भी और मुश्रिकीन से भी बड़ी ही तकलीफ दे बातें सुननी पड़ेगी। वइन तस्बिरू व तत्तकू फइन्न ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर, और अगर तुम सब्र का मामला करो और तकवा के रविश पर जमे रहो तो यकीनन ये बड़े हिम्मत के कामों में से है। अब आखिरी रुकू जो है सूरह मुबारका का, उसकी जो अजमत है, उसका जो खास लक्ष्य मेरे कल्ब पर कायम है, मैं अल्फाज में अदा नहीं कर सकता। इसके निस्फ में ईमान का सिंथेसिस बयान हुआ है, वो जो मैंने कल और परसों भी ये अल्फाज इस्तेमाल किए, अक्ल सलीम और फितरत सलीमा दर्जा बदर्जा खुद ब खुद पहुंचती है बाज़ हकाइक पर। पहला दर्जा क्या है, इन नफी खल्क समावात वल्अर्द वाख्तिलाफ़ लैल वन्नहार ला आयातिल लिउलिल अल्बाब, यकीनन आसमान और जमीन की तखलीक में और रात और दिन के उलटफेर में निशानियां हैं होशमंद लोगों के लिए। इन चीजों को देख आयतुल आयात हम सूरह बकरा में पढ़ चुके हैं, उसमें कितने फिनोमिना ऑफ द नेचर को निशानियां करार दिया गया। अच्छा, अल्लाह को पहचान लिया कि कोई खालिक है, कोई मालिक है, कोई मुसव्विर है जिसने ये सारी तस्वीर को खींची हुई है। अब दूसरा मरहला गौर करो, अल्लज़ीन यज़कुरून अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम व यतफक्करून फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्ध, जो अल्लाह को याद रखते हैं खड़े हुए भी, बैठे हुए भी, लेटे हुए भी, और तफक्कुर करते हैं आसमान और जमीन की तखलीक में। यह है जिक्र और फिक्र का इम्तिजाज, जिक्र भी है और फिक्र भी है। बदकिस्मती से हमारे यहां यह हो गया कुछ लोग जिक्र ही में लगे हुए फिक्र से खाली, और कुछ वो फिक्र है मुफक्किर बने फिरते हैं और जिक्र की लज्जत से याचना नहीं। हालांकि ये गाड़ी के दो पहिए, जिक्र और फिक्र, इख्तलात जिक्र और फिक्र, फकरे कुरान इख्तलात जिक्र फिक्र, ये अल्लामा इकबाल का मिसरा है। कुरान मजीद का सलूक क्या है, इख्तलात जिक्र फिक्र, जिक्र भी है फिक्र भी है।
जब वो फिक्र करते हैं तो इस नतीजे पर पहुंचते हैं, रब्बाना मा खलक तहाजा बातिला, परवरदिगार तूने ये सारी कायनात बेमकसद तो पैदा नहीं की, यहां घास का तिनका भी नहीं है जिसका कोई मकसद ना हो, पर्पजलेस कोई शय नहीं है। तो इंसानी जिंदगी का मकसद फिर क्या है, इंसान में जो खैर और शर की तमीज रखी है इसका पर्पज क्या है। दुनिया में तो हम देख रहे हैं कि खैर का नतीजा उल्टा निकलता है, शर का नतीजा उल्टा निकलता है, अय्याश ऐश कर रहे हैं वो कि जो बदमाशियां कर रहे हैं और ख्यानतें कर रहे हैं और गबन कर रहे हैं उनके ऐश है, और जो बेचारा जो है वो दयानत के साथ काम कर रहा है उसे सूखी रोटी मुश्किल मिल रही है। तो गोया कि एक जिंदगी और होनी चाहिए, ये जिंदगी इस एतबार से नामुकम्मल है, इसमें गंदुम अफ गंदुम बिनोयत जौजी जौ का मामला नहीं हो रहा, लिहाजा एक और जिंदगी हयात उखरवी होनी चाहिए कि जिसमें इनका भरपूर बदला मिल जाए। रब्बना मा खलक तहाजा बातिला सुभानक फकिरा अज़ाबन्नार, तू पाक है इससे कि बेकार किसी शय को पैदा करे, तू पाक है इससे, बस हमें आग के अजाब से बचाइयो। रब्बना इन्नका मन तुदखिल अन्नार फकद अख्ज़यता, ऐ रब हमारे जिसे भी तू आग में डाल देगा उसे तो तूने रुस्वा कर दिया। वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, और ज़ालिमों का कोई मददगार नहीं होगा। अब तीसरा ईमान आता है, जो लोग यहां तक खुद पहुंच गए जब किसी नबी की आवाज उनके कान में आती है उन्हें ऐसे महसूस होता है जैसे उनके अपने दिल की पुकार है, उनके लिए कोई अजनबी बात तो नहीं, यहां तक तो खुद पहुंचे हुए। रब्बना इन्ना समेना मुनादी युनादी लिल ईमान अन आमिनू बिरब्बिकुम फआमन्ना, परवरदिगार हमने पुकारने वाले की पुकार को सुना कि वो ईमान की निदा लगा रहा है कि अपने रब पर ईमान लाओ, बस हम ईमान ले आए। रब्बना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना, तो ऐ रब हमारे हमारे गुनाहों को बख्श दे। वकफ़िर अन्ना सय्यातना, और जो भी हमारे किरदार और दामन अखलाक में कोई धब्बे हैं दाग हैं उनको धो दे। वतवफ़ना माल अब्रार, हमारा अंजाम की जो नेक बंदों के साथ। रब्बना व आतना मा वअतना अला रुसुलिका, और ऐ रब हमारे हमें वो सब कुछ दीजो जिसका तूने हमसे वादा किया अपने रसूलों के जरिए से, जन्नत का वादा किया है, नेमतों का वादा किया है। वला तुखज़िना यौमल क़यामा, क़यामत के दिन हमें रुस्वा न कीजो। इन्नका ला तुख़लिफुल मीआद, यकीनन तू अपने वादे की खिलाफ वर्जी करने वाला नहीं है। हमें अंदेशा है तो यह कि हम उस वादों का मिज़दाक बन सकेंगे कि नहीं बन सकेंगे। इसके बाद की एक आयत जो है कि जो ये लोग इस तौर से ईमान लाते हैं, जो उलुल अलबाब हैं, होशमंद हैं, गौर व फिक्र करके शऊरी तौर पर ईमान लाते हैं, फिर उनकी जिंदगी का नक्शा क्या होता है, उनका तन मन धन अल्लाह के लिए हो जाता है। फस्तजाबा लहुम रब्बुहुम, तो अल्लाह ने उनकी दुआ को कबूल फरमाया। अन्नी ला उज़ीउ अमल आमिलिन मिनकुम मिन ज़करिन अव उन्सा, मैं किसी भी अमल करने वाले के अमल को ज़ाय करने वाला नहीं हूं, खा वो मर्द हो खा औरत, बाज़ुकुम मिन बाज़, तुम सब एक दूसरे में से ही हो, एक ही बाप के बेटे भी हैं बेटियां भी हैं, और एक ही माँ के बतन से विलादत बेटों की भी और बेटियों की भी। फल्लज़ीना हाजरू, तो वो लोग जिन्होंने हिजरत की हमारे लिए, वह उख़रजू मिन दियारिहिम, अपने घरों से निकाले गए सिर्फ दीन की वजह से, वह वजू फी सबीली, और मेरे रास्ते में जिन्हें इजाएं पहुंचाई गई, वह कातलू, जिन्होंने मेरी राह में कताल किया, वह कोतलू, और कत्ल हो गए। लऊ कफ़िरन्ना अन्हुम सय्यिआतिहिम, मैं लाजमन दूर कर दूंगा उनसे उनकी बुराइयों को। वला उदख़िलन्नहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल्अन्हार, लाजमन दाखिल करूंगा उन्हें उन बागात में जिनके दामन में नदियां बहती होंगी। सवाब मिन इंदिल्लाह, ये बदला होगा अल्लाह की तरफ से। वल्लाहु इंदहु हुस्नु सवाब, और यकीनन अल्लाह ही के पास है बहुत बदला, अच्छा बदला। आखिरी आयत बड़ी जामे, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्बिरू वसाबिरू वराबितू वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून, अहले ईमान सब्र का मुजाहरा करो, सब्र में अपने दुश्मनों को शिकस्त दो, वो भी तो सब्र कर रहे हैं, उन्होंने भी जक उठाई और फिर आ गए दोबारा लड़ने के लिए, तुम्हारा सब्र उनसे बढ़कर होना चाहिए। वह राबित मरबूत रहो, जुड़े रहो, जमा रहो, जमीयत हो तुम्हारी। वत्तकुल्लाह, और अल्लाह का तकवा इख्तियार किए रखो। लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम फलाह पाओ। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम, व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्र अल हकीम।